अस्सलाम वालेकुम मेरे की हालत है अभी ठीक है। मैं मोहम्मद अमजद तुम देखते पे हो अमजद ट्रैक्टर मोटर यूट्यूब चैनल। दोस्तों वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल अमजद ट्रैक्टर मोटर से। वीरो आपका वीर अमजद अपने वीर वास्ते लैके आया जी MF 260 की परफॉर्मेंस। ये 20 मॉडल है। 2020 आप 0 मीटर लिया सी, ठीक है। आप 2020 पहली बार 260 लिया सी तो 0 आप ये कटवाया सी। तो इतने अपने मतलब गवांढी है ने बन्ने सीमांतरी तो उन्होंने आप वेच छड्डा सी। ये अज डिस्का फेरते पे ने जिंदी परफॉर्मेंस तुहानू विखेना है अज, ठीक है। 2020 आप इन्हों 20 लाख का दिता सी ते अज ट्रैक्टर फिर भी 22 लाख का जिस तरह ट्रैक्टर है। चेक करें, चेक करें माशाल्लाह कोई धुआं शुआं नहीं है ट्रैक्टर का। थोड़ा जिहा आप नज़दीक हो चलने हैं। चेक करें वीरो अपने को ट्रैक्टर जो है 80 टायर मनो भी पूरा कंडीशन मनो भी पूरा हुण थोड़ा मट्ठा ट्रैक्टर होया फिरदा है। ट्रैक्टर भी बहुत चंगा सी ट्रैक्टर। फिर आप 0 मीटर ले लिया सी इस वजह तो जरा ना 20 मॉडल है तो कि चाबी लगी ट्रैक्टर नूं फुल ला ली। चेक करें, जबरदस्त। चेक करें वीरो ट्रैक्टर आ रही है। टोरा चेक करो 60 दियाँ इनका कि बंपर लगा हो ना फिर ट्रैक्टर बेहतरीन है। चेक करें, चेक करें वीरो इनका खर्चा है एडा को नहीं है। जो मैं तेनों पहले भी परफॉर्मेंस ही दसिया है जी आप पहले परफॉर्मेंस बनाई उन्हें तुहानू दसिया है भी इनका खर्चा अगर ये आदे डिपेंड करता है जे जवास हो जे खर्चा कर सी। ट्रैक्टर जोड़ा भी है ना जे जवास हो जे खर्चा करेगा, ठीक है। अगर छेक दे वास तो खर्चा ज़्यादा कर सी, अगर प्यार सो ना वास जिमें बाई वाह का पे तो खर्चा मतलब ठीक करता पे, मतलब ना ज़्यादा करता पे ना थोड़ा करता पे, दरम्याना खर्चा गड्डी का इत्थे। अगर तुम रेस छेक दो तो किली भी एक वधा दो उत्थे उन्हें खर्चा करना ही करना है। बाकी फिर वो भाई हाँ भी वावेगा हाँ इत्थे ये हाल ही वाह सी किला जमीन का है। हाल वावेगा तो इंशाल्लाह हालां दी बारी पुछांगे, ठीक है। हालां दी परफॉर्मेंस बनावांगे आपां ते डीजल एवरेज भी आप लवांगे बाई दी भाई डीजल एवरेज कितनी पी जाता ट्रैक्टर। चेक करें हवा भी तेज़ आ, पता नहीं मेरी इन्फॉर्मेशन थानू जरा सुनेज भी रही है कि नहीं। मेरे तुम कमेंट बॉक्स से लाजमी दसना है तो ट्रैक्टर है तो डिस्कां से कितना खर्चा करता है। दो डिस्कां फेरिए किले में कितना खर्चा कर जाता है। ये छोटा जिहा क्लिप आप व्लॉग तो भी डालेंगे इंशाल्लाह। ਜਿਹੜੇ मेरे वीर व्लॉग देखते हैं उन्होंने पता है। चेक करें वीरो 260 दी आनियाँ 260 भी मेरा फेवरेट है, 85 भी फेवरेट है, ठीक है। मिला दो ट्रैक्टर बेस्ट है नहीं। 60 अपनी जगह ठीक है, 85 अपनी जगह ठीक है।
बाकी वड्डे ट्रैक्टर की गल की जाए वड्डा तो फिर ट्रैक्टर वड्डा ही है, पर जैसा कि रूसी हो गया बाजारा 510 ठीक है। चेक करें अपने बाइक को ऐसे सपोर्ट करते रहें ठीक है। चेक करें ज़बरदस्त। बाकी वो मिलता है इंशाल्लाह ताला सुबह की वीडियो। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। अपने भाई को ऐसे सपोर्ट करते रहें। तो मुकम्मल इन्फॉर्मेशन 260 दे दिया है। 260 बेस्ट ट्रैक्टर है, ज़िम्मेदारी के लिए बेस्ट ट्रैक्टर है। चाबी वाला ट्रैक्टर ठीक है, चौक वाला ठीक है, लेकिन चाबी वाली लेंदे घाट है कहने, बाकी लाभ सस्ता जाता है नालों। बाकी फिर मालिक के ठाल से गलबात करने हैं, इन्फॉर्मेशन मजीद मालिक भी लेना है भी वो डीजल का खर्चा कितना आखदा है। मालिक तो आप चल पूछने हैं ठीक है। फिर आप पूछने हैं मालिक दे किले के 2 रुपये से कितना खर्चा कर जाता है। तो फिर 7 लीटर कर जाता है डीजल का खर्चा ठीक है। अपने भाई को लाजमी सपोर्ट करो, इसे कमेंट किया करो यारो। वो ज़्यादा भाई इंटरव्यू नहीं दे सकता इस वास्ते जरा ना शर्मांदा तो मैं ठाल यार तू थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दे बाकी हूँ थोड़ा ठीक है। तो इतने कहना वीडियो का एंड मुकम्मल इन्फॉर्मेशन तो दे दी है ठीक है। तो हर किस्म के ट्रैक्टर के खरीदो फरोख्त वास्ते अपने वीर अमजद से रब्ता करें, इंशाल्लाह आपका वीर अमजद आपको लेकर देगा। किसी भी ट्रैक्टर कोई भी चाहिए हो ना तो अपने भाई अमजद से रब्ता करना है ठीक है। कोई भी ट्रैक्टर तुम चाहिए हो अगर बेचना हो तो आप व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है, उनके चैट हो तो उनके फार सेल लाओ। बाकी मेरे वीडियो भी लंबी हो रही है, परफॉर्मेंस तो व्लॉग भी थोड़े क्लिप बनाना है। बाकी अपने वीर को इजाज़त दें अब ठीक है। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला सुबह की वीडियो। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।